नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल JS टेलीकॉम एंड कंप्यूटर्स के अंदर। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ JBL का पोर्टेबल स्पीकर पल्स 4, जिसके बारे में सारी उसकी अनबॉक्सिंग वगैरह, उसके फीचर्स वगैरह सारे आपको डिस्क्राइब करूँगा। सबसे पहले ये कि जब आप एक अच्छा सा स्पीकर पोर्टेबल लेने जा रहे हो बाज़ार के अंदर, आपका बजट है कि 15 से 20 हज़ार के अंदर बजट आपने खर्चना है, तो उसके अंदर सबसे बेस्ट स्पीकर रहेगा ये आपका JBL पल्स 4। सबसे पहले इसका जो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ, इसके अंदर एक तो 12 घंटे का बैटरी बैकअप है। दोस्तों, कोई भी पोर्टेबल स्पीकर है उसके अंदर 12 घंटे का बैटरी बैकअप, ये सबसे बड़ी चीज़ है, एक अहमियत रखता है। उसके बाद इसके अंदर जो फीचर है 360 डिग्री लाइट शो, मतलब इसमें जो लाइट्स हैं वो ब्लो करती हैं, मतलब लाइट्स ब्लिंक करती हैं अलग अलग तरह की, अलग अलग कलर्स के। फिर इसमें IPX7 वाटर प्रूफ है ये वाला। फिर इसमें इन्होंने एक एक्स्ट्रा फीचर दिया है पार्टी बूस्ट का, जिससे आप इसकी साउंड इन्हेंस कर सकते हैं, बूस्ट कर सकते हैं। आइए अब आपको मैं इसकी अनबॉक्सिंग करके दिखाता हूँ कि इसके अंदर क्या क्या है। ये इसका कवर जो प्रोटेक्शन के लिए, ये है स्पीकर, ये इसकी डाटा केबल। डाटा केबल में सबसे अच्छी चीज़ है कि ये टाइप सी का है, जो टाइप सी में फास्ट चार्जिंग रहती है। तो इसमें जो बुक जो आप फ्री टाइम पढ़ते रहिएगा कि इसके अंदर क्या क्या लिखा है। अब हम आपको स्पीकर ऑन करके इसका डेमो देते हैं। वाह वाह दोस्तों, क्या बात है, क्या बात है। ये निकला है जैसे फटा पोस्टर निकला हीरो। ये है इसकी ग्रेस, ये देखिए यहाँ पे इसके वॉल्यूम के माइनस प्लस बटन है, इसमें पॉज बटन है, पॉज कर सकते हैं। ये इसका ऑन ऑफ का स्विच है। ये ब्लूटूथ पेयरिंग पे, जब आपने इसको पेयरिंग पे डालना है, यहाँ पे इसकी डाटा केबल जो है चार्जिंग की, जो टाइप सी लगती है। ये देखिए स्पीकर, ये इसमें बेस का वो बना रखा है इन्होंने। और इसमें ये देखिए ये लाइट्स का बटन दे रखा है इन्होंने, और यहाँ पे पार्टी बूस्ट का जो बटन है, ये दोनों बटन है, ये लाइट्स के हैं, लाइट चेंज कर सकते हैं, मोड चेंज कर सकते हैं। अभी हम आपको ऑन करके इसका साउंड डेमो चेक कराते हैं। सबसे अच्छा एडवांटेज सर इसके अंदर ये रहता है कि JBL का कोई भी स्पीकर हम ऑन करते हैं ना, सिंगल टैप पे ही ऑन हो जाता है। जैसे कि मैंने आपको बताया, ये सिंगल टैप पे ऑन हो जाता है। अभी मैं आपको ये पेयर करके दिखाना चाह रहा हूँ इसका साउंड। ये देखिए, लाइट इफेक्ट यो। देखिए पार्टी बूस्ट। अब आपने साउंड तो इसकी सुनी ली है दोस्तों, मैंने तो इसकी साउंड सुनी है, मेरे को बहुत अच्छी लगी है। अगर आप 15 हज़ार से 20 हज़ार का पोर्टेबल स्पीकर देखना चाहते हैं तो ये JBL पल्स 4 इज़ द बेस्ट ऑप्शन। बाकी अगर आपको कुछ भी कमी लगी हो तो मेरे कमेंट में ज़रूर लिख के डालिए। बाकी मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, ताकि मैं आपको अच्छी से अच्छी गैजेट जो हैं वो आपको दिखाएँ। स्पीकर्स के अंदर और भी काफ़ी गैजेट्स हैं हमारे पास, वो भी एक्सप्लोर करते रहेंगे। शुक्रिया दोस्तों।